सो गर्मियों का सीजन है और सबको चाहिए एक बेस्ट एसी, बेस्ट रेफ्रिजरेटर। तो उनमें अच्छा कौन सा है? तो जाओ विजिट करो मेरे पूरे चैनल को, आपको सारी चीजें अच्छे से क्लियर हो जाएगी। और बात करते हैं कमेंट्स पे। लोगों का कहना है हमारा एसी खराब है, बेस्ट आंसर है नया ले लो। नहीं, ऐसा नहीं है। प्रॉब्लम कुछ और है कि भाई मेरा जो एसी है वो 16 से नीचे नहीं जाता है, तो वो एक तकलीफ नहीं है, वो एक बाय डिफॉल्ट एक फीचर है जो उससे नीचे नहीं जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल एसी जाता है 10 से नीचे तो वो बर्फ का पत्थर बन जाएगा और जल्दी से उसके इश्यूज आने लगेंगे आप सबको, और जल्दी से आपको नया एसी लेने का मन हो जाएगा, क्योंकि वो खुद को ही चिल करता है, मुझे चिल नहीं करता है और ज्यादा खुद को ही चिल कर रहा है। और ये साइंटिफिक चीजें हैं जो मतलब आप सबको पता होनी चाहिए।